अक्सर लोग रमज़ान में ज़क़़ अदा करते हैं तो क्या जकवात का साल रमज़ान से शुरू होता है कोई ऐसी मुन बात है या वैसे ये एक रुझान है नेकी के समझ लें वो आ, देखें ज़क़़त तो उस वक़्त से लागू होती है जिस वक्त आपब नसाब बने हैं जैसा कि मतलब ज़हैर ख़ान साहब ने बताया कि साहिब नसाब वो है जिसके पास अगर कोई गोल्ड है तो पचासी ग्राम के करीब उस पचासी ग्राम उसके पास सोना मौजूद हो जिस दिन उसके पास पचासी ग्राम सोना आया वो उस दिन साहिब निसाब बना अब मुमकिन है कि ये उसके पास फर्ज़ कर लें कि मुहर्रम के, के महीने में ये वाला अगर हम इस्लामिक महीनों के हिसाब से चलें तो मुहर्रम के महीने में वो साहिब निसाब बना तो हदीस में आता है कि ला जकता फ़ी हत्ता यहूला यह अलहिलहल कि उस वक्त तक किसी माल पर ज़क़ात नहीं होगी जब तक एक साल ना गुज़र जाए तो मुहर्रम में जब वो साहिब निसाब बना तो उस पर ज़क़ात जब वाजिब होगी वो मुहर्रम अगले मुहर्रम में ही होगी यानी कि एक साल के बाद होगी तो इस इसल के तहत इसमें ये कैद नहीं है कि लाजमन आपने रमज़ान के महीने में ही अपनी ज़क़़़ अदा करनी है लेकिन बहुत से लोग एक नेकी समझते हुए और ये समझते हुए कि हाँ हज़रतल वसम का अर्शाद है कि रमज़ान में किया गया सदका जो है वो अल्लाह ताला ज़्यादा कबूल फ़रमाता है उसका ज़्यादा स्वाव मिलता है रमज़ान में दी गई नकियों का स्वाब कई कई गुना बढ़ के मिलता है इस नजरिए के साथ अगर कोई इंसान रमज़ान का एक महीना मुकर कर लेता है अपने साल को समझने के लिए और उसको एक मैार बना लेता है तो वो उसमें रमज़ान के महीने में जुकआत अदा कर सकता है उसमें उसके मुकर करने में कोई ऐसी हर्ज वाली बात नहीं है ठीक है